Welcome everyone. और आपका आज की वीडियो में स्वागत है. और आपको हमारे हेलो करने से पता चल गया होगा कि आज हम कुछ तमिल की वीडियो देखने जा रहे हैं. बिल्कुल वेल, आज जो वीडियो हम देखने जा रहे हैं वो टेलुगु मूवी का एक सीन है, क्लाइमेक्स सीन है. और उसका टाइटल है देवा तिरुमुगल हार्ट टचिंग क्लाइमेक्स सीन, विक्रम हैंड ओवर नीरा टू आमला पॉल. और जो वीडियो हमें सजेस्ट जिन्होंने की है उनका नाम है धीरज थापलियाल. आई होप मैंने आपका सरनेम अच्छे से प्रोनाउंस किया हो. और वीडियो देखने से पहले, इस वीडियो का, इस चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा. सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को. उसके बाद हमारे ब्लॉगिंग चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा. सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें. सो लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो. ஈரி முடிச்சிட்டு பெட்டிஷன் கொடுக்கலாம், அவன் எங்கேயும் போக மாட்டான். அனு அனு ये तो वो है ना जो बाहुबली में आई हुई है, आइटम नंबर 23. Yes, Mr. Basham. Proceed. My lord, here is the petitioner Krishna. Our cross-examination panna uttar uttar market. Proceed. பேர் கிருஷ்ணா. அவள் அஞ்சு உங்கள் குடம் சரியில்லையா? வேற ஏதாவது பிரச்சனையா? நீங்க அப்ப இதுக்காக 86ல இருந்து 2005 வரைக்கும் மணாலை காப்பாத்திருந்தீங்க. அம்மாவுக்கு உடம்பு சரியில்ல. அம்மா சார், அம்மாவுக்கு உடம்பு சரியில்லையா இல்ல உங்களுக்கு தான்? உங்க அப்பா? அப்பா போயிட்டார் சாமி கிட்ட. Objection, my lord. What is your objection? இந்த கேஸ்க்கும் இந்த கேள்விக்கும் சம்பந்தம் இல்ல. சம்பந்தம் இருக்குமே இல்ல. இவர மனநல காப்பாத்த வச்சதுக்கு காரணம் அம்மாவுக்கு உடம்பு சரியில்லைனாலயோ அப்பா இருந்ததுனாலயோ இல்ல. 3 வயசுக்கு அப்புறம் கிருஷ்ணாவுக்கு மன வளர்ச்சி இல்லைன்னு தெரிஞ்ச உடனே பாத்துக்க முடியாம காப்பகத்துல சேர்க்கிறாங்க. தட் இஸ் அ ஃபேக்ட். அதுக்கான எவிடன்ஸ் ஏற்கனவே கோர்ட்ல ப்ரொடியூஸ் பண்ணிருக்கேன், which has been marked as exhibit number 1. Objection overruled. நிலாயார். என்ன வயசு? 5. என்ன பண்றோம்? ஸ்கூலுக்கு போறேன். எந்த ஸ்கூல்? கிரீன் வேலி மெட்ரிகுலேஷன் ஸ்கூல். ஸ்கூல் பேர சொல்றதுக்கு எப்படி திணறிய? நிலாவை எப்படி பாத்துப்பேன்? நல்லா பாத்துக்கும். என்ன பாத்துப்பேன்? நிலாவுக்கு 10 வயசு ஆகும், 15 வயசு தாண்டுவோம், பெரிய மனுஷி ஆகும். Do you know what does that mean? அப்ப நிலா உன்னை விட 10 வயசு அறிவுல பெரியவளா இருக்கும். அப்ப என்ன பண்ணுவோம்? என்ன பண்ணுவோம்? நிலாவுக்கு வயசு 5. அவ 6 வயசு தாண்டும் போது அதே மனநிலையில இருக்க கிருஷ்ணாவால எப்படி நிலாவை பாத்துக்க முடியும்? அதாவது objection, my lord. What is your objection? Learned Respondents Council. கேள்வி கேட்கிறேன் பேர்ல இந்த பெட்டிஷனர் த்ரெட்டன் பண்றாரு. நோ மை லார்ட், ஐ அம் நாட் த்ரெட்டிங். ஐ அம் ஜஸ்ட் ட்ரைங் டு ப்ரூவ் பெட்டிஷனர்ஸ் இன்எபிலிட்டிஸ் ஆர் பீயிங் அ சைல்ட். அப்ஜெக்ஷன் ஓவர் ரூல். நிலவன் லா பாத்துக்கு. எனக்கு எப்படி நிலா வேணும்? நிலா ஆசைப்படுறதுனால படிக்க வைக்க முடியுமா? அவளுக்கு ஒரு வாழ்க்கை அமைச்சு தர முடியுமா? அவ கண்ணை நல்லா வைக்க தர முடியுமா? புரியல. நிலாவும் கூட இருந்து என்ன ஆகும்? டாக்டர். எப்படி டாக்டர் ஆக்குவேன்? அவ படிச்ச ஸ்கூல் பேர் கூட ஒன்னால நல்லா வைக்க முடியல. அந்த ஸ்கூல சேர்க்கறதுக்கு உனக்கு 4 பேரோட உதவி தேவைப்படுது. நிலாவுக்கு நீ என்ன எதிர்காலத்தை தரப்போற?
நான் படிக்க வைப்பேன். எப்படி படிக்க? எனக்கு நில ஹோம்வொர்க் கொண்டு ஹெல்ப் பண்ண முடியுமா? கணக்குல சந்தேகங்களை தீர்த்து வைக்க முடியுமா? அறிவியல பத்தி கேட்டா விளக்கம் தர முடியுமா? கிருஷ்ணா கிருஷ்ணா இங்க பாரு, சரித்திரம் தெரியுமா உனக்கு? இங்க பாரு, இங்க பாரு. நாளைக்கு நிலா வளர்ந்து ஒரு நிலைக்கு வந்த பிறகு சமுதாயத்தை அவர் சகஜமா பழகிற மாதிரி உன்னால சகஜமா பழக முடியுமா? உன் கூட பானுமதி கஷ்டப்பட்ட மாதிரி நிலாவும் கஷ்டப்படணுமா? டாக்டர் ஒரு நர்ஸ், நிலாவை ஒரு நர்ஸ் ஆக்க முடியுமா உன்னால? கிருஷ்ணா நிலாவும் கூட இருந்தா நீ எவ்வளவு பாத்துக்க முடியாது. அவதான் பாத்துக்கணும். மிலாட் குழந்தையோட லீகல் கார்டியனுடைய கட்டிக்காரர் ராஜேந்திரன் தான். செக்ஷன் நம்பர் 7 ஆஃப் கார்டியன் அண்ட் வாட்ஸ் ஆக்ட் படி அவரை கார்டியனை நியமிச்சதுக்கான உத்தரவை இந்த நீதிமன்றத்தில் சந்திப்பாங்க. எஸ் ப்ரொசீட். இந்த நீதிமன்றத்துக்கு முன்னாடி போடப்பட்டிருக்க வழக்கு ஹேபியஸ் கார்பஸ் பெட்டிஷன். அதாவது இல்லீகல் கஸ்டடியில் இருக்க நிலாவ இந்த நீதிமன்றத்துக்கு முன்னாடி ஆஜர் கோரி மனு செஞ்சு. ஆனா நிலா இருக்கிறது அவங்க தாத்தா ரெஸ்பாண்ட் ராஜேந்திரன் கூட. சோ வேர் இஸ் த க்வெஸ்சன் ஆஃப் இல்லீகல் கஸ்டடி நிலா? இந்த காரணத்துக்காக மட்டுமே இந்த மனு தள்ளுபடி செய்யப்படும். கிருஷ்ணாவோட நிலா வளர்றதுல இமோஷனல் ஒரேனா எனக்கு ஆட்சேபம் இல்ல. சார்
படிச்சது நீங்களும் நானும் இல்ல. கிருஷ்ணோட அப்பதான் முதல் முறையா தோத்ததுக்காக பெருமைப்படுறேன். बात करें अगर आज इस वीडियो की तो वाकई में बहुत ज़्यादा इमोशनल थी. कई लोग जो है ये सीन देख के वाकई रो पड़े होंगे और एक बंदा मेरे साथ भी बैठा हुआ है. वो बहुत ही इमोशनल है. वो जब भी ऐसी कोई वीडियो देखता है प्लीज जब आप मुझे ऐसी वीडियो सजेस्ट करते हैं तो साथ में ये जरूर बोला करें कि टिश्यू पेपर रख लें, हाँ आपके काम आएगा. क्योंकि वाकई में एक इतना प्योर लव और जो एक सिचुएशन बनी हुई थी, आई एम श्योर कि जिन लोगों ने थिएटर में ये मूवी देखी रो पड़े होंगे. अच्छा इसमें सबसे अच्छी चीज जो उनकी एक्टिंग थी वो इतनी अच्छी और इतनी परफेक्ट थी ना दोनों की, विक्रम साहब की भी और जो उनकी बेटी बनाई हुई थी उनकी भी एक्टिंग इतनी अच्छी थी ना कि वो बहुत नेचुरल फीलिंग्स आ रही थी. और हर बंदा जो अदालत में बैठा हुआ था वो भी दिखाया था उनकी तरफ अट्रैक्ट हो चुका था वाकई में. मतलब इस पूरे सीन में ना जो हमारे इमोशंस हैं वो दिखाई दी थी. एक इंसान के जो एक प्योर इमोशन थे ना बच्चों की तरह, वो क्या है और वो फीलिंग्स है. क्योंकि हम लोग बोलते हैं कि हम लोग बहुत सेंसिबल है या वो बहुत सेंसिबल है, लेकिन हम लोग बहुत मरतबा ऐसे डिसीजंस लेते हैं जो काफी कठोर होते हैं. अच्छा मैं यहाँ पे एक बात करना चाहूंगा कि हम अक्सर जो है ना लोग जो मेंटली चैलेंज होते हैं हम लोग अक्सर उन लोगों को जो है ना धुतकार देते हैं, पीछे कर देते हैं, लेकिन मेंटल डिसऑर्डर. हाँ बिल्कुल. लेकिन मैं यहाँ पे एक चीज कहना चाहूंगा कि उन लोगों के हार्ट जो होते हैं ना वो प्योर होते हैं, बेशक जिस मर्जी एज में चले जाए लेकिन दिल से वो साफ होते हैं. कोई लालच नहीं होता. मैं मतलब मैं भी जानती हूँ ऐसे एक इंसान को, मौजूद भी जानता है और सीरियसली मतलब उसकी बातें बहुत समझदारी वाली होती हैं. बट क्या होता है कि कुछ चीजों में वो उस तरीके से बात नहीं कर पाता, नहीं कर पाता. नहीं कर पाता जिस तरीके से हम और आप कर पाते हैं. बट ये पता चलता है कि वो अगर किसी के काम आते हैं ना बेलॉस होकर काम आते. और वाकई में हम लोग जो होते हैं ना हमारे दिलों में एक दूसरे के लिए नफरत, उसके लिए नफरत, उसके लिए नफरत, हम लोग इस तरह के होते हैं. लेकिन ये लोग हैं ये इस तरह के होते हैं, बेशक दिमाग इनके काम नहीं करते लेकिन दिल से सबके साथ अच्छे होते हैं. क्योंकि लालच नहीं होता. लालच फायदा और नुकसान हम लोगों ने पहले ये सोचा था हमारा फायदा क्या आ रहा, हमारा नुकसान क्या आ रहा है, उसके मुताबिक हम लोग किसी के लिए यू नो कोई स्ट्रैटेजी अपनाते हैं. बट यहाँ पर मैं विक्रम सर की बात करना चाहूंगी. मैंने इनकी मूवीज पहले भी देखी है बट फर्स्ट टाइम हम लोग रिएक्ट कर रहे हैं इनकी मूवी पर. सीरियसली मैं कहूंगी बहुत ही कमाल के एक्टर हैं. आज के जो इस सीन में हम लोगों ने उनकी एक्टिंग देखी और जिस तरीके से उन्होंने एक्टिंग की टोटली डिफरेंट लग रहे हैं. इवन के बाद में भी जब मौजूद पिक्चर देखी मौजूद कह रही नहीं ये वो नहीं है, मैंने कहा ये ही है वो. मतलब तुम ये देखो कि एक एक्टर उस करेक्टर को इतने अच्छे तरीके से निभा रहा है कि तो आपको पहचानने में थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है. वैसे तो जिस तरह उन्होंने एक्टिंग की है ना तो एक्टिंग देख के ये लग रहा था कि जैसे जो है ना वो कुछ दिन उन्होंने ऐसे लोगों के बीच में गुजारे होंगे जो मेंटली चैलेंज हो. क्योंकि इस तरह की एक्टिंग करना, बाकी जो हम अगर फिल्मों में देखें लव ट्रायंगल्स देखें या दूसरे सीरियस किस्म के रोल देखें वो भी मुश्किल होते हैं, लेकिन इस तरह का एक एक परफॉर्मेंस देना अपने हाथों से, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन से, अपना जो है बॉडी को इस तरह करना, हाँ लैंग्वेज जो है वो करना कि वाकई अलग है कि आप जो है आपको कोई दिमाग का इशू है. तो ये वाकई कि मैं कहता हूँ बहुत आउटस्टैंडिंग किस्म की एक्टिंग थी. और हम अगर साउथ की बात करें ना तो साउथ में हमें एक्टिंग जो है वो बहुत अच्छी अच्छी देखने को मिलती है. अच्छा मैं ये बात करने लगी थी कि साउथ की मूवीज देखो ना चाहे किसी भी तरह की मूवी हो उसमें हम लोगों को ना एक इमोशन, हमारे जो रियल लाइफ के इमोशन होते ना हमें वो वाले जरूर नजर आते क्योंकि फैमिली को दिखाया होता है. बिल्कुल उसमें फैंटेसी फायर टाइप भी मूवीज हो ना तो उसमें भी कहीं ना कहीं आपको फैमिली के साथ जरूर जोड़ा जाता है, कहीं ना कहीं आपके अंदर ऐसे इमोशन जरूर भर दिए जाते हैं. बेशक आपकी अपनी फैमिली ना हो किसी दूसरी फैमिली के लिए लेकिन इमोशन जरूर भर दिए जाते हैं. और साउथ से मुझे याद आया कि लास्ट टाइम पर जो मैंने ब्लॉग बनाया था उसमें मैंने डोसा बनाया था और कुछ लोग कह रहे थे कि पता नहीं ये कैसा डोसा है, पहली दफा देखा ऐसा. एनीवे मैं यहाँ पर बताना चाहती हूँ मेरी फर्स्ट अटेम्प्ट थी, बहुत अच्छी थी सच में, खाने में बहुत अच्छी था. और दीपेश सर ने बोला था कि साथ में कोकोनट की चटनी भी बनाओ और मैंने उस टाइम पर कोकोनट घर में लाकर रखा भी और चटनी बनानी भी थी लेकिन फिर मुझे टाइम नहीं मिला. और कोकोनट जो है वो किसी के पेट में जाके चटनी बन गई. और किसी और दिन मैं ट्राई जरूर करूंगी. बट ये है कि डिफरेंट डिफरेंट फूड ट्राई करने से बहुत मजा आता है और बहुत अच्छा टेस्ट, स्वाद बहुत अच्छा होता है. एनीवे बहुत मजा
मजा आया वीडियो देखने का। लेकिन जाने से पहले हम बताना चाहेंगे कि ये मूवी 15 जुलाई 2011 में रिलीज हुई थी और इसका उस टाइम जो बजट था वो 20 करोड़ था, जो कि आज के मुकाबले में अगर देखा जाए तो 33 करोड़ बनता है। और अगर हम बॉक्स ऑफिस की बात करें तो उस टाइम पर 65 करोड़ इसने बिजनेस किया था, जो आज के टाइम पे 108 करोड़ बनता है। इट मीन्स कि अगर आज के टाइम में भी ये रिलीज होती तो ये सुपर डुपर हिट होती। और अगर बात करें इसके प्रोडक्शन की तो ये जो है मिस्टर चिंतामणि जो है उनकी तरफ से और रोनी स्क्रूवाला की तरफ से जो है ये रिलीज की गई थी। ओके, तो ये थी हमारी आज की वीडियो, आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। कितने लोग इस सीन को देखकर रोए प्लीज जरूर मेंशन करना, क्योंकि मैं खुद बहुत इमोशनल हूं और मैं अक्सर रो देती हूँ। बट इसमें जो बाप बेटी का एक प्यार हमें नजर आया वो मतलब कुछ और ही अलग लेवल का था। और क्योंकि वैसे हम लोगों ने हालांकि मूवी नहीं अभी देखी, फिर भी हम लोग इतने इमोशनल हो गए थे। तो जरूर बताइएगा, हमारे साथ शेयर कीजिएगा अपनी ओपिनियन और इसी साथ देवे में चार्ज हमारे वीडियो लाइक हमारे चैनल वीडियो।